नमस्ते जी। जैसे कि इस मौसम में सबको खांसी हो रही है तो हमें क्या करना है, एक अदरक लेंगे, अदरक को अच्छे से छील लेंगे और एक उसको कद्दूकस करेंगे। एक तरफ उसका रस निकाल लेंगे और दूसरी तरफ उसका छिला हुआ जो पार्ट है उसको साइड कर लेंगे। इस रस में हमें क्या करना है, 1 चम्मच हनी डाल लेंगे। 1 चम्मच हनी डालने के बाद इसको अच्छे से मिलाएंगे। आप चाहें तो इसको ऐसे भी ले सकते हैं या फिर इसके अंदर हल्का सा 1 चुटकी काली मिर्च डाल के और फिर इसको लें। तो इससे क्या होगा, खांसी जो है उसमें आपको रिलीफ मिलेगा। इसको फिर सुबह शाम ½ टी स्पून ले सकते हैं आप।